हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर मुदस्सिर सिद्दीकी है। मैं एक नी सर्जन हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत नॉर्मल सी चीज़ जो लोगों अक्सर पूछा करते हैं, वो है कि उनके घुटनों से टक टक की आवाज़ आना। तो दोस्तों, अगर ये टक टक की आवाज़ आपके पेन के साथ या आपके घुटने के लॉकिंग के साथ एसोसिएटेड है, तो आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत है। आपको अपने नियरेस्ट ऑर्थोपेडिक सर्जन से मिलना चाहिए, जो शायद एक एमआरआई एडवाइस करें और आपके मेनिस्कस या कार्टिलेज डैमेज को रूल आउट करेंगे। अगर ये आवाज़ आपकी किसी और प्रॉब्लम के साथ एसोसिएटेड नहीं है, आपको उसके साथ कोई दर्द नहीं होता, आपके साथ कोई लॉकिंग की प्रॉब्लम नहीं हो रही है उस आवाज़ के साथ, तो फिर उसके लिए आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। ये वैसे ही है जैसे आप अपने नकल्स को क्रैक करते हैं, वैसा ही कुछ आवाज़ आता है। तो इसके लिए आपको कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू।